अस्सलाम वालेकुम क्लास मैट्रिक, हाउ इज़ इट गोइंग? आई होप यू ऑल वुड बी फाइन. आई एम योर इंग्लिश टीचर मिस तैयबा शम्स एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी आवर चैप्टर नंबर 2, द वॉइस कैलिफ. नाउ क्लास, कम टू पेज नंबर 2 ऑफ योर बुक. फर्स्टली आई विल रीड द चैप्टर एंड टेल यू द मीनिंग्स ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स. And then I will translate the chapter. While translating translation, I will also do the grammatical analysis of the contents of this chapter and also tell you the uses of some phrasal verb. Now class, I am going to start the reading of our chapter, The Wise Caliph. The Caliph Harun al-Rashid was known and respected for his justice and wisdom. Here we have justice and wisdom. Both are nouns and they are made up of adjectives. Justice is made up of just, that means what is right or fair. So justice means the just behavior and wisdom means make sure to note down all these meanings into your book class. The quality of being wise. At night, he would disguise himself as a common man and go through the streets of Baghdad. Disguise means dress up as to change appearance. And go through the streets of Baghdad. Go through the streets of Baghdad. Baghdad means go from the streets of Baghdad. He would mingle with the common people in order to gain first-hand knowledge of their difficulties and problems. Here we have a word mingle, that means to mix. One day, when he was holding a court, two men were brought before him. One of them was well dressed and appeared to be a well-to-do, respectable citizen. Here we have a word well-to-do. It means wealthy. It is an adjective. While the other seemed to be a beggar because he was in rags, these two men were holding between them a beautiful white horse. The Qazi approached the Caliph and said to him, approach means come or near to. O leader of the faithful, faithful means loyal. I have brought before you a dispute which I could not settle. Dispute means an argument or a disagreement. It is a difficult case, but I am certain that with your knowledge and wisdom, you will pronounce a just decision. Class, we often verb the use pronouns in a sense that make sound of a word or the part of the words, but here it means that pass judgment or make decision on. What's the dispute? Asks the Caliph.
These two men here are fighting over this horse. Each one of them claims and swears that this horse is his. Swears means making vows. Step forward, the caliph ordered the well-dressed man, and let's hear what you have to say. Or you can read it as what you have to say. It's a contraction of you have. The man said to the caliph, O leader of the faithful, I beg to believe me that whatever I say in your presence shall be the truth. This morning when I was riding to the city, I saw this beggar limping along ahead of me. Class, limping means walk with difficulty. On hearing the sound of my horse hoofs, he turned round and motioned to me to stop. Motion means that he did some kind of action to stop him. I pulled the reins of my horse. Reins means the straps which are attached to the horse in order to harness the horse. Begged me to give him a ride up to the city gate. He was lame. Lame means unable to walk properly. Maybe because of some problem in leg. I felt sorry for him, so I pulled him up behind me on the horse. When we reached the city gate, I stopped and turned round to help him get down. He refused to dismount. Dismount means get off. Dismount is the antonym of the word mount, which means to climb, and dismount means to get down from a surface. I was puzzled and gently told him to get down because we had reached the city gate. Here puzzled means confused. Why should I get down? He said, I gave you a ride and now you want to rob me of my horse. Then the beggar limped forward and said, O leader of the faithful, you are the helper and guardian of the poor. You are a wise and just caliph. Have pity on me and save me from the cruelty and injustice of this rich man. Cruelty means mercilessness. You must be thinking, like everybody else in this court, how a beggar like me can afford to buy and keep such a fine horse. It is because of this horse that I am in rags. Rags means tattered clothes. Whatever money I had, I spent on this horse. This morning, as I was coming to the city on my horse, I noticed this man walking along the road. When I came close to him, he stopped me and requested to lend him my horse, for he was in a great hurry to reach the city. Of course, I could not lend my horse to a complete stranger. Could I? Instead, I let him ride my horse while I sat behind him. As we reached the city gate, he asked me to get down and leave the horse to him. Such a fine horse should not belong to a beggar, he said.
Now be off and don't you mention it to anyone. And even if you do, nobody is going to believe you. Now, sir, I beg you to save me from this robber and restore to me what is my own. I think this case is not very difficult to decide, said the caliph to the qazi. I shall decide it in a minute. Tell these men to place their hands on the horse one by one. Let the beggar do it first. When the beggar touched the horse, it winced as if it did not like the touch of his hand. Winced means a sudden movement of shrinking away. It means that the horse moved back and shrunk his body as he did not like the touch of the beggar's hand. But at the touch of the rich man's hand, the horse snorted and neighed with pleasure. Snorted means such kind of sound which we make by inhaling or exhaling the air, like that. Okay, class. And neighed with pleasure. And class, here neighed is the sound of a horse. This horse belonged to him, pronounced the caliph. Give the horse to its master. Then the caliph turned to the beggar and said, you are a liar and a wicked man. Wicked means evil nature. You tried to rob an honest and respectable citizen. You deserve severe punishment, but I shall be merciful and forgive you this time if you beg forgiveness of this gentleman here. Here we have a word, forgiveness. Forgiveness is a noun and it comes from a verb that forgive. That means to pardon. The rich man readily forgave the beggar. Readily means easily, or you can say that willingly or without any hesitation. Feeling sorry for him, it means that feeling sympathy for him, took out his purse and gave him a handful of gold coins. This noble action of the rich man pleased everybody in the court. Now class, I am going to translate this chapter, The Wise Caliph. Class, The Wise Caliph is an engrossing story about Caliph Harun al-Rashid. Here I used an adjective to describe this story, that is engrossing. Engrossing means it means that catches your attention. Who were Caliph? Class, Caliphs were the former rulers of Islamic world. They were the ruler of the kingdom and they were also the religious leader of the Muslim world. So they were called Caliphs. The Caliph Harun al-Rashid was known and respected for his justice and wisdom. Khalifa Harun al-Rashid jane jate the aur jo hai wo bahut zyada muhtaram the apne justice aur wisdom ki wajah se, apne insaaf aur apni jo hai wo aqalmandi ki wajah se. Class, yahan par aap dekhiyega was known and respected aa raha hai, yani was ke sath jo hamare paas थर्ड फॉर्म जो है वो आ रही है. इट मीन्स दैट इट इज़ पैसिव वॉइस, यानी वो जाने जाते थे और बहुत उनकी इज्जत की जाती थी, लेकिन यहाँ पर वो मेंशन नहीं है जो है वो जो इनको जानते थे और जो इनकी इज्जत करते थे. तो इसलिए इस सेंटेंस को किस में लिखा गया है? पैसिव वॉइस में लिखा गया है. At night, he would disguise himself as a common man and go through the streets of Baghdad. और वो रातों को भेस बदलकर एक आम आदमी बनकर
बगदाद की सड़कों से गुजरा करते थे। क्लास यहाँ पर आप देखिएगा, हमारे पास आ रहा है यहाँ पर वर्ड डिस्गाइज। स्लाइड में देखिएगा, वर्ड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म डिस्क्राइब्स अ पास्ट एक्शन। जब भी हमारे पास वर्ड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी तो ये जो है वो, और बात हमारे पास जो है वो पास्ट के हवाले से हो रही हो, तो ये जो है वो पास्ट एक्शन को जो है वो डिस्क्राइब करता है। बेसिकली क्लास ये चैप्टर हमारा जो है वो ज़्यादातर पास्ट एंड डेफिनेट और पास्ट टेंसेस पर जो है वो कंसिस्ट करता है, क्योंकि इस स्टोरी में जो है वो आपको एक पास्ट की स्टोरी के हवाले से बताया जा रहा है। ही वुड मिंगल विद द कॉमन पीपल। अगेन हमारे पास वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ गई। अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो है वो क्या कहा जा रहा है, कि वो मिक्स हो जाया करते थे कॉमन लोगों में इन ऑर्डर टू, किस लिए, ताकि टू गेन फर्स्ट हैंड नॉलेज ऑफ द डिफिकल्टीज एंड प्रॉब्लम्स। ठीक है क्लास, ताकि जो है वो लोगों से उनकी डिफ़िकल्टीज और प्रॉब्लम्स की जो है वो खुद फर्स्ट हैंड नॉलेज ले सकें, यानी कि जो है वो खुद जान सकें उनकी जो है वो प्रॉब्लम्स को। वन डे व्हेन ही वॉज होल्डिंग कोर्ट टू मैन वर ब्रॉट बिफोर हिम। एक दिन जब उनका जो है वो दरबार लगा हुआ था तो दो आदमी जो है वो उनके सामने लाए गए। ब्रॉट बिफोर हिम, क्लास ये जो ब्रॉट बिफोर है इट्स अ फ्रेजल वर्ब। क्लास फ्रेजल वर्ब वो होता है जो कि वर्ब और जो है वो किसी प्रपोजिशन को मिलाकर जो है वो बनाया जाता है किसी जो है वो स्पेसिफिक मीनिंग के लिए। ठीक है क्लास, तो हियर वी हैव अ फ्रेजल वर्ब ब्रॉट बिफोर। Actually, brought is the second form of verb bring. So I am writing here bring. Bring before is used when someone come for office official decision. यानी कि किसी जो है वो ऑफिशियल डिसीजन के लिए किसी के जो है वो पास आना, या किसी को जो है वो जजमेंट के लिए, इंसाफ के लिए जो है वो किसी के पास लेकर जाना। वन ऑफ देम वॉज वेल ड्रेस्ड एंड अपीयर टू बी अ वेल टू डू रिस्पेक्टेबल सिटीजन। उन दो आदमियों में से जो एक था वो बहुत ज़्यादा वेल ड्रेस्ड लग रहा था, और जो है वो एक अमीर और रिस्पेक्टेबल सिटीजन जो है वो मालूम हो रहा था। वेल द अदर सीम टू बी अ बैगर, जबकि दूसरा देखने में जो है वो एक बैगर यानी फ़कीर लग रहा था। बिकॉज ही वॉज इन रैक्स, क्योंकि वो किस में था, फटे हुए कपड़ों में था, उसके कपड़े फटे हुए थे। दीज टू मैन वर होल्डिंग बिटवीन दैम अ ब्यूटिफुल वाइट हॉर्स, और ये इन दोनों आदमियों ने जो है वो अपने दरमियान एक ब्यूटिफुल वाइट हॉर्स को पकड़ा हुआ था। द काजी अप्रोच द कैलिफ एंड सेड टू हिम, काजी कैलिफ के करीब गया और उसने उससे कहा, ओ लीडर ऑफ द फेथफुल, ए ईमानदारों के लीडर, आई हैव ब्रॉट बिफोर यू अ डिस्प्यूट, और यू कैन रीड इट एज आई हैव ब्रॉट बिफोर यू अ डिस्प्यूट, मैं आपके सामने एक डिसएग्रीमेंट, एक डिस्प्यूट, एक झगड़ा लेके आया हूँ, विच आई कुड नॉट सेटल, जिसे मैं सेटल नहीं कर सकता था। कुड से मुराद ये कैन और कुड, कैन की पास्ट फॉर्म है कुड, और ये हमारी एबिलिटी को शो करता है किसी काम को करने की। तो यहाँ पे पास्ट फॉर्म में जो है वो बयान कर रहे हैं कि मैं सेटल नहीं कर सकता था। इट इज़ अ डिफ़िकल्ट केस, ये एक मुश्किल केस है, बट आई एम सर्टेन दैट विद योर नॉलेज एंड विजडम, लेकिन मैं जो है वो बहुत ज़्यादा जो है मुझे उम्मीद है, ही वॉज प्रीटी सर्टेन दैट के उनकी नॉलेज और विजडम की वजह से यू विल प्रोनाउंस अ जस्ट डिसीजन, आप जो है वो एक इंसाफ का जो है वो फैसला इनके दरमियान जो है वो फरमाएंगे। मैं प्रोनाउंस के मीनिंग आपको बता चुकी हूँ, यानी कि कोई फैसला देना, यानी इंसाफ करते हुए कोई फैसला देना। वॉट इज़ द डिस्प्यूट, आस्क्ड द कैलिफ,
झगड़ा क्या है, खलीफा ने पूछा। These two men here are fighting over this horse. ये दोनों आदमी जो हैं वो इस घोड़े पर लड़ रहे हैं। Here we have another phrasal verb, fighting over. It means that a subject or issue over which there is disagreement. You can use another phrase for the subject or issue over which there is disagreement. That is the bone of contention. Bone of contention वो चीज़ होती है जिसके ऊपर किसी दो लोगों का जो है वो झगड़ा हो. So you can either say that the horse is the bone of contention between two men, or you can say that these two men were fighting over the horse. Each one of them claims and swears that this horse is his. और जो है वो उन दोनों यानी जो जो आदमी थे वो दोनों एक घोड़े पे लड़ रहे थे और जो है वो और उनमें से जो है हर एक जो है वो ये कह रहा है, कसमें खा रहा है कि ये घोड़ा जो है वो उसका है. स्टेप फॉरवर्ड द कैलिफ ऑर्डर्ड द वेल ड्रेस्ड मैन. क्लास यहाँ पे जो ये सेंटेंस है स्टेप फॉरवर्ड, ये एक इम्पेरेटिव सेंटेंस है क्योंकि इसमें ऑर्डर दिया जा रहा है और इम्पेरेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं वो ग्रामेटिकली एक तो वर्ब से स्टार्ट होते हैं और उनके अंदर किसी ऑर्डर और जो है वो कुछ दूसरी चीज़ों को जो है एक्सप्रेस किया जाता है. एंड लेट्स हियर व्हाट यू हैव टू से. और अब बताओ कि तुम लोग जो है वो क्या कहना चाहते हो. द मैन सेड टू द कैलिफ. मैन ने जो है आदमी से कहा, वो कैलिफ से कहा, ओ लीडर ऑफ द फेथफुल आई बैक टू बिलीव मी दैट वॉट एवर आई से इन योर प्रेजेंस शैल बी द ट्रुथ. मैं आपसे इल्तिजा करता हूँ कि आप मेरा यकीन करें कि मैं जो कुछ भी आपके सामने कहूँगा वो सच होगा. दिस मॉर्निंग आज सुबह व्हेन आई वॉज राइडिंग टू द सिटी, जब मैं जो है वो शहर की तरफ जो है वो आ रहा था, आई सॉ दिस बैगर लिम्पिंग अलोंग अहेड ऑफ मी. मैंने देखा, आई वॉज राइडिंग टू द सिटी, मैं जब शहर की तरफ जो है वो जा रहा था. पास कंटिन्यूस टेंस दैट शोज द कंटिन्यूड एक्शन इन पास्ट. आई सॉ दिस बैगर और यहाँ पे पास्ट इन डेफिनेट टेंस के ड्यूरिंग दैट एक्शन, ड्यूरिंग दैट कंटिन्यूड एक्शन something happened. That is, he saw that beggar who was limping along ahead of him, जो कि उसके जो है वो सामने से या आगे से जो है वो लंगड़ाता हुआ जा रहा था. On hearing the sound of my horse hoof, और जब उसने मेरी घोड़े की खुरों की आवाज़ सुनी, he turned round and motioned to me to stop. ये जो है वो घूमा और इसने जो है वो मुझे इशारा किया रुकने के लिए. आई पुल्ड द रीन्स ऑफ माई हॉर्स, मैंने अपनी घोड़े की लगामें खींची. ही बैग मी टू गिव हिम अ राइड अप टू द सिटी गेट, इसने जो है वो मुझसे इल्तिजा की कि मैं उसे सिटी गेट तक जो है वो राइड दे दूँ. ही वॉज लेम, ये लंगड़ा था. आई फेल्ट सॉरी फॉर हिम, वैसे तो सॉरी हम उस वक्त फील कर रहे होते हैं जब हम जो है वो कोई गिल्ट फील करते हैं, बट हेयर इट मीन्स दैट ही फेल्ट सिंपैथी फॉर हिम, तो यानी कि उसने उसके लिए हमदर्दी महसूस करना शुरू कर दी. सो आई पुल्ड हिम अप बिहाइंड मी ऑन द हॉर्स, तो मैंने उसे जो है वो खींच कर, क्योंकि वो प्रॉपरली जो है वो चढ़ नहीं सकता था हॉर्स के ऊपर क्योंकि वो लेम था, तो दैट्स वाई ही पुल्ड हिम बिहाइंड हिम ऑन द हॉर्स, यानी कि उसने जो है वो उसको यानी किसी पुल्ड हिम जो है वो पुल्ड अप जो है वो एक ये भी एक फ्रेजल वर्ब है जो कि किसी हैवी चीज़ को ऊपर खींचने के लिए जो है वो इस्तेमाल होता है. When we reached the city gate, और जब हम पहुँचे सिटी गेट पे, I stopped and turned round to help him get down. मैं रुका और मैंने पीछे देखा ताकि मैं इसकी हेल्प कर सकूँ कि ये नीचे उतर जाए. He refused to dismount, इसने उतरने से इनकार कर दिया. I was puzzled, तो वो बहुत मैं बहुत ज़्यादा जो है वो confused और जो है वो shock हो गया. And gently told him to get down, और मैंने उसे आराम से कहा कि नीचे उतर जाओ, because we have reached the city gate, क्योंकि हम सिटी गेट पर पहुँच चुके हैं. He said, why should I get down,
मुझे क्यों नीचे उतरना चाहिए? आई गेव यू अ राइड एंड नाउ यू वॉन्ट टू रॉब मी ऑफ माई हॉर्स। मैंने तुम्हें जो है वो राइड दी, सवारी दी, और अब जो है वो तुम मेरे घोड़े को मुझसे जो है वो छीनना चाह रहे हो या रॉब करना चाह रहे हो, यानी चुराना चाह रहे हो। देन द बैगर लिम्ड फॉरवर्ड एंड सेड, और उसके बाद जो है वो बैगर जो है वो लंगड़ाता हुआ सामने आया। एंड ही स्टार्टेड हिज स्टोरी, ओ लीडर ऑफ द फेथफुल, यू आर द हेल्पर एंड गार्डियन ऑफ द पुअर, आप गरीबों की मदद करने वाले और उनके सरपरस्त हैं। यू आर वाइज एंड जस्ट कैलिफ, आप एक अकलमंद और एक जो है वो इंसाफ करने वाले खलीफा हैं। हैव पिटी ऑन मी, मेरे ऊपर रहम करें। हैव पिटी ऑन मी का मतलब होता है मेरे ऊपर रहम करें। एंड सेव मी फ्रॉम द क्रूल्टी एंड इनजस्टिस ऑफ दिस रिच मैन, और बचा लें मुझे इस अमीर आदमी के जुल्म और नाइंसाफी से। आई कैन स्वेयर दैट दिस हॉर्स बिलोंग्स टू मी, मैं कसम खा सकता हूँ कि ये घोड़ा मेरा है। यू मस्ट बी थिंकिंग, और आप सोच रहे होंगे, लाइक एवरीबडी एल्स इन दिस कोर्ट, जैसा कि हर कोई सोच रहा है इस कोर्ट में, हाउ अ बैगर लाइक मी कैन अफोर्ड टू बाय एंड कीप सच अ फाइन हॉर्स, कि मेरे जैसा एक फकीर कैसे अफोर्ड कर सकता है कि वो अपने पास जो है वो इतना कि वो इतना खूबसूरत हॉर्स खरीद सके और उसको अपने पास रख सके। इट इज बिकॉज ऑफ दिस हॉर्स, और ये इस हॉर्स की वजह से है, दैट आई एम इन रैक्स, कि मैं जो है वो इन फटे पुराने कपड़ों में हूँ, ये इस हॉर्स की वजह से है। वट एवर मनी आई हैड, मेरे पास जो भी पैसा था, अब वो उस वक्त अपने पास की बात कर रहा है कि मेरे पास पास्ट में जितना पैसा था, आई स्पेंट ऑन दिस हॉर्स, मैं जो है वो इस घोड़े पर खर्च कर चुका हूँ दिस मॉर्निंग एज आई वॉज, और आज की सुबह एज वो आई वॉज कमिंग टू द सिटी ऑन माई हॉर्स, जब मैं शहर की तरफ आ रहा था अपने घोड़े पे, आई नोटिस दिस मैन वॉकिंग अलॉन्ग द रोड, मैंने नोटिस किया कि ये आदमी जो है वो आ रहा था रोड के साथ चलते हुए। व्हेन आई केम क्लोज टू हिम, और जब मैं इसके करीब गया, ही स्टॉप मी एंड रिक्वेस्टेड टू लैंड हिम माई हॉर्स, इसने मुझे रोका और रिक्वेस्ट की कि मैं इसे अपना घोड़ा जो है वो उधार दे दूँ। फॉर ही वॉज इन अ ग्रेट हरी टू रीच द सिटी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा किस में है, जल्दी में है शहर पहुँचने के लिए। ऑफ कोर्स, बेशक आई कुड नॉट लैंड माई हॉर्स टू अ कम्प्लीट स्ट्रेंजर, मैं एक मुकम्मल अजनबी को अपना घोड़ा किस तरीके से उधार दे सकता था? कुड आई, क्या मैं ऐसा कर सकता था? अब ये वो ही आस्क्स अ क्वेश्चन। इंस्टेड, इसके बजाय, आई लेट हिम राइड माई हॉर्स, मैंने इसे जो है वो हॉर्स पे अपने जो है वो राइड दे दी। वाइल आई सैट बिहाइंड हिम, जबकि मैं जो है वो क्या हुआ, इसके पीछे बैठ गया। एज यू रीच द सिटी गेट, और जब हम सिटी गेट पे पहुँचे, ही आस्क्ड मी टू गेट डाउन एंड लीव द हॉर्स टू हिम, इसने मुझसे कहा कि नीचे उतरो और जो है वो घोड़ा मेरे पास छोड़ दो। सच अ फाइन हॉर्स शुड नॉट बिलोंग टू अ बैगर, इतना जो है वो खूबसूरत हॉर्स जो है वो एक बैगर का नहीं हो सकता। उसने कहा, नाउ बी ऑफ एंड डोंट यू मैंशन इट टू एनी वन, अब जो है वो यहाँ से चले जाओ। वैसे बी ऑफ की मीनिंग होती है कि गो अवे फ्रॉम हेयर, लेकिन उर्दू में जैसे हम कहते हैं ना दफ़ा हो जाओ, तो उसके लिए भी बी ऑफ इस्तेमाल होता है। एंड डोंट यू मैंशन इट टू एनी वन, और किसी को ये बात मत बताना। एंड इवन इफ यू डू, और अगर तुम ऐसा करोगे भी, नोबडी इज गोइंग टू बिलीव यू, कोई भी तुम्हारी बात पर यकीन नहीं करेगा। नाउ सर, आई बैग यू टू सेव मी फ्रॉम दिस रॉबर एंड रिस्टोर टू मी वॉट इज माई ओन, अब मैं आपसे इल्तिजा करता हूँ कि मुझे इस रॉबर से निजात दिलाएं और मुझे जो कुछ मेरा था वो मुझे वापस दिलवा दें। आई थिंक दिस केस इज नॉट वेरी डिफिकल्ट टू डिसाइड, सेड द कैलिफ टू द काजी, मुझे ऐसा लगता है कि ये केस जो है वो डिफिकल्ट नहीं है डिसाइड करना। कैलिफ ने कहा काजी से, आई शैल डिसाइड इट इन अ मिनट, मैं इसे एक मिनट में डिसाइड कर सकता हूँ। टेल दिस मैन टू प्लेस देयर हैंड्स ऑन द हॉर्स, और इन दोनों आदमियों को कहो कि वो अपने हाथ हॉर्स पे रखें वन बाय वन, लेट द बैगर डू इट फर्स्ट, और वन बाय वन वो ऐसा करें, और बैगर को जो है वो कहो कि पहले वो ऐसा करें। व्हेन द बैगर टच्ड द हॉर्स, जब बैगर ने हॉर्स को टच किया, इट विंस्ड, तो वो जो है वो बिदक कर पीछे हटा, एज इफ इट डिड नॉट लाइक द टच ऑफ हिज हैंड, कि वो शायद उसको को जो है वो उसके हाथ का टच बिल्कुल पसंद नहीं आया। बट एट द टच ऑफ द रिच मैनस हैंड, लेकिन जैसे ही रिच मैन ने उसको टच किया, द हॉर्स स्नॉटेड, हॉर्स जो है वो खुशी में जो है वो
आवाज़ें निकालने लगा, जैसे मैंने आपको बताया कि स्नॉर्ट की जो है वो एक्चुअल मीनिंग क्या होती है, तो इस तरीके से करने लगा और आवाज़ें निकालने लगा, एंड नीड विद प्लेजर, और खुशी से बहुत ज़्यादा जो है वो आवाज़ें निकालने लगा। दिस हॉर्स बिलोंग्स टू हिम, ये हॉर्स इसका प्रोनाउंस द कैलिफ। अब जो है वो कैलिफ ने अपना जजमेंटल डिसीजन दिया कि ये जो हॉर्स है वो इससे बिलोंग करता है। गिव द हॉर्स टू इट्स मास्टर, और घोड़ा जो है वो उसके मास्टर को जो है वो दे दिया जाए, उसके मालिक को जो है वो दे दिया जाए। इन फैक्ट द कैलिफ टेक द एडवांटेज ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द एनिमल दैट ही नोज हिज मास्टर वेरी वेल। कोई भी एनिमल जो होता है उसको, जो भी उसका जो मालिक होता है वो जो है वो उसको क्या करता है, अच्छी तरीके से जो है वो पहचानता है, उससे मानूस होता है, फेमिलियर होता है। लेकिन जो है जो तो इसीलिए क्या हुआ कि जब बैगर ने उसको टच किया तो उसने जो है वो फौरन जो है वो अपने एक्सप्रेशन से जाहिर कर दिया कि वो उसका मालिक नहीं है। देन द कैलिफ टर्न टू द बैगर एंड सेड, और जो है वो कैलिफ जो है वो बैगर की तरफ मुड़ा, उसने कहा यू आर अ लायर एंड अ विकेड मैन, तुम एक झूठे और एक मक्कार इंसान हो। यू ट्राई टू रॉब एन ऑनेस्ट रिस्पेक्टेबल सिटीजन, तुमने जो है वो लूटने की कोशिश की एक ईमानदार और एक मोहतरम सिटीजन को। यू डिज़र्व सीवियर पनिशमेंट, तुम जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट पनिशमेंट जो है वो डिज़र्व करते हो। बट आई शैल बी मर्सीफुल, लेकिन मैं तुम्हारे साथ रहम करूँगा, एंड फॉरगिव यू दिस टाइम, और तुम्हें इस वक्त माफ़ कर दूंगा। इफ़ यू बैक फॉरगिवनेस ऑफ दिस जेंटलमैन हेयर, अगर तुम माफ़ी मांगो इस जेंटलमैन से यहाँ पर। द रिच मैन रेडिली फॉरगिव द बैगर, रिच मैन ने जो है वो इजीली जो है वो बैगर को जो है वो माफ़ कर दिया, एंड फीलिंग सॉरी फॉर हिम, और इसके लिए सिंपैथी जो है वो फील करने लगा। अगेन जो है वो सॉरी इसी मीनिंग में आया हुआ है यहाँ पे। टुक आउट हिज पर्स एंड गिव हिम अ हैंडफुल ऑफ गोल्ड कॉइंस, और उसने जो है वो क्या किया, अपना पर्स निकाला और जो है वो गोल्ड मुट्ठी भरकर जो है वो गोल्ड कॉइंस जो है वो उसको दे दिए। दिस नोबल एक्शन ऑफ द रिच मैन प्लीज्ड एवरीबॉडी इन द कोर्ट, और ये जो नोबल एक्शन था रिच मैन का दैट ही शोड हिज जेनरॉसिटी, तो इसने हर एक को जो है वो क्या किया, कोर्ट में बहुत ज़्यादा जो है वो प्लीज कर दिया, यानी बहुत ज़्यादा खुश कर दिया। नाउ क्लास सी यू इन द नेक्स्ट चैप्टर।